एक दिन एक बंदर सड़क पर खेल रहा था। तभी एक कुत्ता आया और बंदर को देखकर उसकी मिमिक्री करने लगा। बंदर ने सोचा यह क्या कर रहा है और तुरंत कुत्ते की नकल करने लगा। कुत्ता उलझन में आकर जोर से भौंका और बंदर ने उसे हूबहू कॉपी किया। सड़क पर लोग यह देखकर कर हंसी से लोटपोट हो गए। कुत्ता, जो अब खुद को बंदर की नकल करते हुए देख रहा था, सिर झुकाकर वहां से भाग गया। बंदर खुशी खुशी उछलते हुए सड़क पर ही नाचने लगा, मानो उसने बड़ी जीत हासिल की हो।